پروگرام مائنورٹیز رپورٹ میں میں آپ کا میزبان ایاز خان اور میرے ساتھ پرویز مائیکل یہاں پہ موجود ہیں. آج ہم مشہور سانگلا ہل جو ہے اس کے ایک گاؤں, یہ ضلع ننکانہ میں آتا ہے, اور اس کے ایک گاؤں میں چک نمبر 36 میں موجود ہیں, اور یہاں پہ محبوب مسیح کے ڈیرے پہ ہیں. اور آج ہم آپ کے لیے یہ ایک خاص اسپیشل ڈاکومنٹری تیار کرنے کے لیے اس جگہ پہنچے ہیں. آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان کی ثقافت یا انڈو پاک کی ثقافت جو ہے, گڑ جو کہ گنے سے بنتا ہے, وہ ہم آج آپ کو بتائیں گے کہ گڑ کا سارا پروسیس جو ہے, سارا پروسیجر جو ہے, وہ ہم آپ کو اس ڈاکومنٹری میں دکھائیں گے. امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گی. ناظرین, اس سے پہلے کہ آپ ہمارا پروگرام دیکھیں, ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے, اور اس پہ ڈاکومنٹری اگر آپ کو پسند آئے تو اس پہ نوٹس میں جا کے کمنٹ ضرور دیجیے گا. پنجابی میں ہم کماد کہتے ہیں, یہ کماد ہے اور ہم کماد ہے رس سے, جسے رو پنجابی میں کہا جاتا ہے, اس کو نکالیں گے. یہ بیلنا ہے جسے ہم بیلن کہتے ہیں پنجابی میں, اس کو بیلنا کہتے ہیں. تو یہ نازم یہ بولنا جو ہے, اس میں سے اس کو گنے کو ڈال کے نکالیں گے, اس کا جوس نکالیں گے, رو نکالیں گے, اور اس کے بعد پھر آگے چلیں گے, آپ کو بتائیں گے کہ یہ اس کو کیسے اس کا سارا کیا جاتا ہے. تو امید ہے ویورز آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت رو نکالنے کا پروسیس شروع ہو چکا ہے, اور یہ محبوب صاحب جو ہیں, جو کہ اس کھیتوں کے یا اس ڈیرے کے مالک ہیں, وہ خود ہمارے لیے یہ سارا پروسیجر خود کر رہے ہیں, جبکہ ان کا چھوٹا بیٹا بھی اس کے ساتھ ان کی مدد کر رہا ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بیلن میں گنے لگائے جا رہے ہیں, اور ان کا بیٹا جو ہے وہ ان کے ساتھ مدد کر رہا ہے. تو یہ اب رو کی طرف چلتے ہیں. ناظرین, یہ دیکھ رہے ہیں آپ کہ یہ رو جو ہے یہ نکل رہی ہے یہاں سے, اور یہ ڈرم میں اکٹھی ہو رہی ہے, جبکہ سارے ڈرم میں جب اکٹھی کر لیں گے اس کے بعد اگلا پروسیجر شروع ہوگا, اگلا مرحلہ شروع ہوگا کہ اس کو پھر گڑ کیسے بننا ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ گنے کا رس, جسے پنجابی زبان میں رو کہتے ہیں, یہ نکال رہے ہیں گنے سے. اور آپ دیکھ لیں یہ پچھلی سائڈ پہ اس کا جو چورا ہے, جسے ویسٹیج کہتے ہیں, یہ نکال رہا ہے. ویورز, اب ہم پہلے مرحلے سے ختم ہو چکے ہیں, اب ہمارا دوسرا مرحلہ, یعنی یہ تمام آپ دیکھ رہے ہیں, یہ جو رو ہے گنے کا رس جو ہے وہ اس وقت یہاں پہ اس کڑاہے میں موجود ہے. اب اس کے نیچے آگ ڈال دی گئی ہے, اور جب ایسا جو ہے پھڑانا ذرا چھڑنا جا, تو میں آپ کو دکھاتا ہوں. جی یہ دیکھیں, یہ ساری اس کے اندر رو ہے, اور یہ اس کے اوپر جو ہے یہ اس کا میل یا جو بھی اس کی ویسٹیج ہے وہ آ گئی ہے. تو ابھی جیسے جیسے یہ دیکھ رہے ہیں آپ کہ یہ آگ نیچے جلانی شروع ہو چکے ہیں, تو جو ہی یہ آگ جلے گی آہستہ آہستہ پکنا شروع ہو جائے گی, اور جب پکے گی پھر ہم اس کو اگلے مرحلے میں آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ اب آئندہ کیا ہونا ہے جا رہا ہے. یہ دیکھیں آہستہ آہستہ اس کے نیچے آگ ڈالی جا رہی ہے, آگ لگائی جا رہی ہے, اور یہ جو ہے یہ اس وقت جو ہے نہیں, یہ وہ اس میں آگ شروع ہو گئی ہے, یہ جو ہے یہ اس میں اب کام پروسیس شروع ہو گیا. یہ جو ہے یہ اسٹینڈ بائی ہے, اور اس اسٹینڈ بائی میں آپ دیکھیں جب یہ ختم ہوگا تو اس کا ان دا مین ٹائم اس کا ٹیمپریچر کافی گرم ہو جائے گی, کیونکہ ادھر سے بھی آگ جو ہے آگ کی ہیٹ جو ہے وہ اس طرف جا رہی ہے. تو جب یہ مطلب جلا جائیں گے تو یہ جو
होगी कैसे कहते हैं हमारी ये पत जिसे पंजाबी में बोलते हैं, ये पत जल्दी तैयार हो जाएगी। पहली पत जो है इसको टाइम लगेगा, जबकि दूसरी पत जो है ये जल्दी तैयार, क्योंकि इसमें ऑलरेडी गर्माइश इसको देने, गर्म करना इसको शुरू कर दिया है। नाज़रीन ये कुछ केमिकल्स इसमें डाले जाएंगे। ये क्या है जी महबूब साहब? ये रंग कट है, इससे गुड़ के जो कलर है वो चेंज होगा, खूबसूरती में आएगा। ये सोडा एश सोडा, मीठा सोडा, ये मीठा सोडा है और ये काजबान है। ये किस काम आता है जी, कितने काम आता है जी? ये गुड़ की या रॉ की सफाई करेगा और फिर ये जनाब हो जाएगा, तैयार हो जाएगा। तो ऐ पूड़ी का दिए जी, ये अच्छा ये सोडा ही है, ठीक है जी। नाज़रीन आप देख लें, ये इन्होंने अब इसमें सोडा भी डाल दिया और काजबान केमिकल है वो भी डाल दिया, इसकी वजह से आप देख लें कि वो इसका जितना भी वो इसके ऊपर मैल वैल जो भी कुछ है वो सब कुछ निकल रहा है। अब वैसे भी अब ये जो इसकी सूरत हाल है वो बदल चुकी है, अब ये पक रहा है और ये साथ अब बच्चे जो हैं ये आप देखें कि ये उससे नीचे से आग जला रहे हैं और ये आप देख रहे हैं इसमें अब ये उबलना शुरू हो चुका है। यानी अब बस मेरा ख्याल है 10-15-20 मिनट के बाद ये शायद ये गुड़ की इसे हम जो पत कहते हैं वो तैयार हो जाएगी, यानी गुड़ जो है वो तकरीबन तैयार हो जाएगा। तो ये महबूब साहब जो हैं वो लगे हुए हैं, साथ साथ ही इसका जितना भी इसमें वो मैल या जो भी गंद वंद है उसको अब ये निकाल के बाहर डाल रहे हैं। इसके साथ ये हमजा बैठा हुआ है, ये भी एक्चुअली है तो ये दोनों बच्चे स्टूडेंट हैं। ये महबूब साहब का बड़ा बेटा है, क्या नाम है आपका? इसका नाम हिजकियल है, ठीक है जी। और ये अपने बाप के साथ बाकायदा ज़िम्मेदारा भी करता है, पढ़ता भी है, ज़िम्मेदारा भी करता है। तो अब हम दूसरे मरहले में, बल्कि तीसरे मरहले में, पहले मरहले में तो हमने देखा कि वो गन्ने का रस निकाला जा रहा था बेलन के ज़रिए, रॉ जिसे कहते हैं वो निकाली जा रही थी। अब दूसरे मरहले में इन्होंने इसकी पकाई शुरू कर दी रॉ की। अब ये देखें कि आहिस्ता आहिस्ता ये जो है ये पकना शुरू हो गए और ये काफ़ी हद तक ये थिक हो चुका है। अब ये मेरा ख्याल है कि 10-15-20 मिनट के अंदर अंदर ये जो है ये बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगा। वो भी उसकी भी मैं आपको दिखाता हूँ, अभी जब उस स्टेज पे आते हैं तो फिर हम वो भी आपको दिखाते हैं। तो आप देखते जाइएगा कैसे ये काम, ये कैसे प्रोसीजर चल रहे हैं। व्यूअर्स आप देख रहे हैं कि अब ये तकरीबन 5-7 मिनट्स की दूरी पे रह गया हमारा ये गुड़ का प्रोसीजर। और अब इसको ये आप देख रहे हैं बच्चा, ये इस गुड़ को इसी तरह जब तक ये तैयार नहीं हो जाएगा ये इसी इसको हिलाता रहेगा और ये गुड़ तैयार होता रहेगा। अब हमारा बिल्कुल 2-4-5 मिनट की दूरी पे है, आग नीचे बड़ी तेज़ी से जारी है और गुड़ जो है वो अपने आखिरी मराहल में, ये दूसरे लोगों ये कह सकते हैं इसको कि ये सेकंड लास्ट स्टेज है गुड़ की, क्योंकि जब ये यहाँ पे मुकम्मल हो जाता है तो फिर उसके बाद इसको एक बाकायदा एक जिसे हम पंजाबी में उसको गंड कहते हैं और अंग्रेज़ी में इसको अगर हम ये कह दें वुडन ट्रे तो गलत नहीं है, क्योंकि ये लकड़ी का एक बॉक्स होता है, ये तमाम का तमाम जो है उसमें उंडेल दिया जाएगा और फिर ये जो है इसको बाद में इसके छोटे छोटे वो पीस बना के तो इसको तैयार गुड़ तैयार हो जाएगा। बस ये अब ये आप देख रहे हैं कि बिल्कुल ये आखिरी मराहल में है गुड़ तैयारी के, ये देख रहे हैं आप। आपने बिल्कुल इसको वो देखा कि ये जब हमने रॉ डाली थी तो उस वक्त क्या पोजीशन थी और जब ये अब ये बिल्कुल पक चुका है, उबल उबल के ये सख्त होता जा रहा है और आखिर में ये बिल्कुल सख्त जब ये हो जाएगा, ये अब बहुत हम ज़्यादा से ज़्यादा 2-4-5 मिनट की दूरी पे हैं जबकि जो है गुड़ की तैयारी
ये सख्त हो जाएगी पूजा में इसको एक वुडन ट्रे या लकड़ी की ट्रे में ले लेंगे और उसके बाद इसके पंजाबी जिसे हम पेसियाँ कहते हैं वो बना लेंगे और गुड़ तैयार हो जाएगा। अभी हम आपको ये दिखा रहे हैं, आप इसको देखिएगा। जबकि महबूब साहब जो कि इस फार्म हाउस के या इसके मालिक हैं वो आप नीचे, चूँकि आग इसको बड़ी मुनासिब मकदार में आग चाहिए इसलिए अब वो ख़ुद आग पे बैठ गए हैं और आग को बड़े हिसाब से दे रहे हैं ताकि ये पक भी जाए, तैयार भी हो जाए और आग ना कम हो ना ज़्यादा हो, एक बड़ी मुनासिब मकदार में जो आग जो है वो इसको इस वक्त चाहिए। क्योंकि अगर यहाँ पे आग तेज़ हो जाएगी तो तब भी गड़बड़ है और अगर आग कम हो जाएगी तब भी ये जो पत है ये बैठ जाएगी, तो इसलिए वो ख़ुद जो है वो महबूब साहब जो हैं वो इसको बैठे हुए हैं। जबकि इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि रॉ का और प्रोसेस जारी है, माइकल साहब और जावेद सोत्रा साहब बैठे हुए हैं, तो ये देख रहे हैं अब कि कैसे और कब ये गुड़ बनेगा गरम गरम, क्योंकि कहते हैं गरम गरम गुड़ खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। तो अब ये गुड़ के इंतज़ार में बैठे हुए हैं, देखते हैं। और ये साथ देखेंगे रॉ का काम जो है वो जारी है, सारी है रॉ चल रही है जी। बेलन जो है वो अपना बड़ी आब उताब के साथ जो चल रहा है और जो रॉ है वो निकल रही है ताकि अगली बार। इसके साथ साथ नाज़रीन ये देखिएगा, ये हमारी गंड है, इसे हम गंड कहते हैं। ये अब ये जो है वो हमारा वो जैसे मैंने बताया था कि ये तैयार हो चुका है, तो अब इसको इस गुड़ को इसमें जो गंड है इसमें उंडेलेंगे और उसके बाद आप देख भी रहे होंगे कि ये गुड़ जो है साइडों पे लगा हुआ है इसके साथ साथ, ये देखें ये लगा हुआ है गुड़ इसके साथ साथ, तो ये इसमें ये जो पत तैयार हुई है इसको अब इसमें उंडेल देंगे और उसके बाद फिर अगला प्रोसेस है अभी वो भी आपको दिखाते हैं कि अगला व्हाट विल बी द नेक्स्ट। सो बस ये तकरीबन अब ये तैयारी जो है अब ये बिल्कुल तैयार हो चुकी है, अब ये सिर्फ अब इसको उंडेलना बाकी है। तो देखते हैं कि अब ये कैसे इसको उंडेलते हैं, इतना बड़ा जो है बर्तन है या इतना बड़ा वो जो कड़ा जिसे कहते हैं इतना बड़ा कड़ा है इसको कैसे उठा के इसको यहाँ पे डालेंगे ये अभी देखना बाकी है। नाज़रीन इसके साथ साथ ये जो आपको मैंने दूसरा दिखाया था इसमें भी आप देखें काफ़ी हद तक इसकी टेम्परेचर जो है वो बेहतर हो चुका है और अब ये जो ये तमाम रॉ जो है इसमें से निकाल के वापस इसमें डाली जाएगी और फिर इसको भी इसकी भी शक्ल जो है इस वक्त जो ये शक्ल है ये वो इस शक्ल में आ जाएगा यानी दूसरा गुड़। और ये मैं शायद आपको बताऊं कि ये आम गुड़ है, ये आम गुड़ है लेकिन ये जो गुड़ बनेगा ये गुड़ ख़ास होगा, इसमें वो पीनट यानी मूँगफली सौंफ और गिरी कोकोनट वगैरह डाल के इसको खाने का गुड़ कहते हैं, इसको खाने का गुड़ बनाया जाएगा। जबकि ये जो गुड़ है ये इस वक्त जिसे हम आम गुड़ या सादा गुड़ कहते हैं ये बिल्कुल सादा गुड़ है और ये आपको बस अब तैयार आप इसको उंडेल लेंगे। जो ही ये उंडेलते हैं तो आपको दिखाते हैं कि कैसे उंडेलते हैं। नाज़रीन अब इसको ये चेकिंग में है, अब इसको चेक कर रहे हैं कि क्या ये मुकम्मल हो चुका है। अगर ये मुकम्मल हो गया तो फिर अब इसको इस गंड में जो है वो इसमें वुडन ट्रे में उंडेल दिया जाएगा। तो महबूब साहब तैयार होगी पत? हाँ जी पत तैयार हो चुकी है लेकिन वो इसमें चाह रहे हैं कि कोई अगर इसमें कोई चीज़ है जो कि स्ट्रेनेबल है या तो उसको निकाल के उसको स्ट्रेन कर रहे हैं ये, तो ये स्ट्रेन करने के बाद जब तक ये स्ट्रेन कर रहे हैं मैं आपको वापस बेलन पे लेके आता हूँ। ये देखिएगा ये गन्ना चल रहा है, उसके साथ साथ रॉ जो है वो निकल रही है। नाज़रीन एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि आजकल आप देख रहे हैं कि ये इसको एक शाफ्ट के ज़रिए
घुमाया जा रहा है, ठीक है। लेकिन पहले ये बैलों के ज़रिए घुमाया करते थे इसको, इस बेलर को, बैलर के बेलर को बैलों के ज़रिए इसको घुमाया करते थे। लेकिन चूँकि अब जदीद दौर है, अब ये ट्रैक्टर के साथ शाफ्ट लगा के इसको घुमाया जा रहा है। अब देख रहे हैं ये ट्रैक्टर खड़ा है और ये ट्रैक्टर की मदद से ये शाफ्ट चल रही है, और शाफ्ट चलते चलते ये इसको घुमा रही है, और इसके साथ साथ ये जो आप देख रहे हैं ये बेलन जो है ये घूम रहा है। नाज़रीन वापस आ जाए, ये देखें जी, अब ये अब इसमें गंड में डाला जा रहा है। मुड़ा मुड़ा देख रहे हैं कि अब उन्होंने अब वो दूसरा जो है वो दूसरे कड़ाव वाला जो रॉ पड़ी थी अब ये उसको वापस इसी में ला रहे हैं ताकि ये इसकी गुड़ बन सके। ये आप देख रहे हैं ये पहला राउंड जो है वो ख़त्म हो चुका है। अब ये दूसरा जो अगला मतलब ये पहली पत जो है वो पहला गुड़ तैयार हो गया। आप इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे, फिर उसके बाद इसकी वो पीसेस करेंगे या पेसियां बनाएंगे। तो इन द मीन टाइम चूँकि दूसरी पत जो थी वो लगी हुई थी साथ में स्टैंड बाई थी, अब वो उसको जो है उन्होंने वापस पहले वाले में डाल दिया है। फिर इसके नीचे आग जलाई जाएगी और इसके बाद इसका सारा जो है वो सिस्टम तैयार किया जाएगा। अब नाज़रीन ये देखिएगा, अब इसको ठंडा कर रहे हैं। ये देखिएगा बूढ़ा ले आई यार, ये देखिए नाज़रीन ये देख रहे हैं। अब मैंने आपको बिल्कुल क्लोज में ले गया हूँ और आप देखें कि ये गुड़ का काम जो है वो शुरू हो चुका है। अब इसको ये मिक्स करके इसको ठंडा कर रहे हैं इसको। आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे अब इसको हवा लग रही है वैसे वैसे ये अब ये ठंडा हो रहा है, और जैसे जैसे ठंडा हो रहा है वैसे वैसे ये गाढ़ा हो रहा है। तो
देख रहे हैं कि जैसे जैसे ये ठंडा हो रहा है ऐसे ये सख्त होता जा रहा है, तो अल्टीमेटली ये सख्त हो जाएगा बहुत ज़्यादा। देख रहे हैं कि यह अब इतना सख्त हो चुका है कि अब ये इस के साथ जो है अब ये चिपकना शुरू हो गया है, जुड़ना शुरू हो गया है। इसका मतलब है कि अभी कुछ ही देर में ये बिल्कुल से जब ये ठंडा हो जाएगा, सख्त हो जाएगा, तो ये इसकी पोजीशन जो है वो बड़ी वाजे हो जाएगी। मैं आपको इसका पूरा एंड तक लेके जाऊंगा और इसके तमाम जो प्रोसीजर्स हैं इसको जब तक ये पेशी तैयार नहीं हो जाती हम आपको, तो जब तक ये पेशी तक नहीं जाता हम आपको ये दिखाता रहूँगा मैं, तो ताकि आपको इसका पूरा जो है वो प्रोसीजर जो है वो आपकी समझ में आ जाए। नाज़रीन अब ये आप देखिएगा ये अब काम शुरू हो गया पेशियाँ बनाने का। ये देखें जी ये अब ये कहते हैं कि गरम गरम गुड़ जो है वो बड़ा मज़ेदार होता है, लेकिन मैं गुड़ नहीं खाऊंगा इसलिए कि मुझे अपने पेट का भी ख्याल है। तो मैं परवेज़ सोत्रा साहब से कहूँगा कि जनाब वो ज़रूर गुड़ चखें, क्योंकि ये पहली मरतबा परवेज़ साहब देख रहे हैं कि पूरा प्रोसीजर गन्ने के रौ निकालने से ले के गुड़ की पेशी बनने तक वो देख रहे हैं। तो मैं महबूब साहब कहूँगा कि इनको ज़रूर गुड़ पेश करें जी, ताकि ये गुड़ दिखाएँ और फिर लाहौर में जाके बताएं दोस्तों को कि मैंने बिल्कुल ताज़ा गरम गरम गुड़ खाया है। तो बेहतर यह कि आप आगे ही आ जाएं तो देखें। इधर हाँ जी, कैसा है गुड़ जी? मज़ेदार गुड़ है, कहते हैं गरम गरम गुड़ बड़ा, गरम गरम गुड़ बड़ा मज़ेदार होता है। मज़ेदार है हाँ जी। और इसके साथ साथ महबूब साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने हमें अपने फॉर्म पे अपने डेरे पे दावत दी और उन्होंने हमारी फरमाइश पे फिर जो गुड़ है वो बनाया हमारे लिए। और महबूब साहब का बेहद शुक्रगुजार है कि इन्होंने गुड़ बनाया, हमें बताया गुड़ कैसे बनाते हैं। ख़ासतौर पर मैं तो चलो पेंडू आदमी हूँ, ज़िम्मेदार आदमी हूँ, मुझे तो खैर पता ही था, लेकिन ख़ास तौर पर जो सोत्रा साहब हैं परवेज़ सोत्रा साहब, उनके लिए उन्होंने पहली मरतबा गुड़ बनते पूरा देखा है प्रोसीजर। तो अब दूसरी जानब जो है वो दूसरी पथ जो है उसको भी उन्होंने, वो भी आ रही है अपने जोबन पे आ रही है, उसके अंदर भी उन्होंने सोडा और ये वो सब कुछ डाल दिया है। ठीक है, तो उम्मीद है कि जी आपको ये पसंद आया होगा हमारा सिस्टम और हमारी ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर आपको पसंद आई है हमारी वीडियो तो इसको शेयर करें। लेकिन अभी इसके बाद मैं जो ये पत जो बन रही है ये बड़ी स्पेशल पत है, इसको ये जो गुड़ है ये खाने के लिए होता है, इसमें वो देसी घी डालते हैं, इसमें वो बादाम डालते हैं, सौंफ डालते हैं, मूंगफली डालते हैं, काजू डालते हैं वगैरह वगैरह बहुत कुछ डालते हैं, कोकोनट खोपरा जिसे हम कहते हैं वो डालते हैं। तो लेट अस सी, उसको भी अभी आने दें मैदान में, फिर उसका भी आपको बताते हैं। बहरहाल उसका भी प्रोसीजर यही वाला है। ये देख लें, ये जनाब पहली पत जो है तकरीबन ख़त्म हो चुकी है, थोड़ा सा रह गया। ये आपके पास सारा गुड़ पहली पत का तैयार होकर निकला है, तो उम्मीद है कि
आप हम तो गुड़ का एंजॉय कर रहे हैं, उम्मीद है आप देख के एंजॉय कर लेंगे। नाज़रीन, जैसा कि मैं कह रहा था अभी आपसे कि ये दूसरा गुड़ जो है ये बनाया, इसमें आप देख सकते हैं इसमें हमने बहुत कुछ डाला है। इसमें मूंगफली है, बादाम है, पिस्ते हैं और बहुत कुछ है। मैं आपको बड़ा क्लोज करके दिखा रहा हूँ, ये देखिएगा, ये देखें आपको इसमें नज़र आएगा कि ये देख रहे, ये आपके पास खोपरा है, गिरी है, कोकोनट है, ये बादाम है और इसमें मूँगफली है, इसके अंदर सौंफ भी है। इसको खाने वाला गुड़ कहते हैं। वो दूसरा पहले जो हमने आपको दिखाया था वो गुड़ आम गुड़ था, लेकिन ये जो है ये ख़ास गुड़ है, बल्कि इसमें देसी घी भी डाला गया है। तो नाज़रीन, उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आई होगी और आपने गुड़ को शुरू से आखिर तक बनते हुए देखा। आप अगर आपको पसंद आए तो आप इसको लाइक करें, इसको सब्सक्राइब करें और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स लिखना मत भूलिएगा। हम सब का खुदावंद हामी नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।